तकरीबन 1 महीने से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है, लेकिन मुसलसल होने वाली इस बर्फबारी की वजह से निज़ाम ज़िंदगी बुरी तरह मुतासिर है। स्कूल्स बंद हैं, दफातर, सरकारी अदारे जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं। ट्रैफिक का निज़ाम जो है वो बुरी तरह मुतासिर हुआ है। उसके अलावा गाड़ियाँ जो हैं वो बर्फ़ तले दबी हुई हैं। लोग सुरंग खोद कर अपने घरों से बाहर निकलने पर इस वक्त मजबूर हैं। आप इन वीडियोज़ में देख सकते हैं कि लोग अपने घरों के अंदर से सुरंगें खोद कर बाहर निकलते हैं, लेकिन अगले दिन रात भर इतनी बर्फबारी होती है कि अगले दिन फिर से वो रास्ते बंद हो चुके होते हैं, जिसकी वजह से लोगों को इंतहाई मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। जो बुनियादी इंसानी ज़रूरियात हैं, खाने पीने की अशिया, उन तक रसाई उनकी मुमकिन नहीं रही। इस वक्त काफ़ी मुश्किलात का उनको सामना करना पड़ रहा है। आप इन वीडियोज़ में देख सकते हैं कि कितनी ऊंची तय बर्फ़ की इस वक्त लगी हुई है। सड़कें जो हैं वो बर्फ में अटी हुई है। लोगों के घरों की छतों, खिड़कियों तक बर्फ पहुंच चुकी है। खिड़कियां जब वो खोलते हैं तो बर्फ उनके घरों तक के अंदर आ रही है। तो ये इस वक्त कमचाटका की सूरत हाल है। बर्फबारी, शदीद बर्फबारी जो है, एक ना रुकने वाला जो सिलसिला है, ना थमने वाला सिलसिला है, उसकी वजह से निज़ाम ज़िंदगी जो है वो बुरी तरह दरम बरम हो चुका है। हालात की संगीनी को देखते हुए मुकामी हुकूमत की जानिब से हंगामी सूरत हाल नाफिज कर दी गई है। रेस्क्यू जो टीमें हैं, इमदादी टीमें हैं, वो मुसलसल इमदादी कामों में मसरूफ़ हैं। ताहम बर्फ़ के न थमने वाले सिलसिले की वजह से उन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। उसके अलावा जो माहिरीन के मुताबिक ये जो तूफ़ानी बर्फ़बारी है, ये मौसमी तब्दीलियों का नतीजा हो सकती है, और अगर इसी तरह ये बर्फ़ का ये सिलसिला इसी तरह जारी रहा तो मज़ीद हादसात हो सकते हैं। अभी तक इत्तलात आने के मुताबिक बर्फ़ानी तोदे गिरने की वजह से 2 अफ़राद की हलाकत सामने आई है। ताहम अंदेशा यही है, खदशा यही ज़ाहिर किया जा सकता है कि मज़ीद नुकसान हो सकते हैं। तो ये मुसलसल बर्फ़बारी का एक ना थमने वाला सिलसिला है, जिसकी वजह से वहाँ पर लोग बुरी तरह मुश्किलात का उनको सामना करना पड़ रहा है।